आत्मनिर्भर भारत अभियान से जुड़े और गोट फार्मिंग उद्योग लगाएं। जी हाँ, सिटीजन केयर लाइव स्टॉक दे रही है गोट फार्मिंग उद्योग लगाने का सुनहरा मौका। बकरी पालन उद्योग लगाएं और आत्मनिर्भर बने, जहां कंपनी द्वारा मिलती है तमाम सुविधाएं, जैसे गोट फार्मिंग एलिवेटर, आधुनिक शेड, मल्टी टाइप्स ऑफ फार्मिंग ब्रीड्स, फूड मटेरियल्स एंड फीडिंग गाइडलाइंस, वैक्सीनेशंस, रख रखाव गाइडलाइंस, 100% बाई बैक अग्रीमेंट, डॉक्टरी सलाह आदि। न बेचने की टेंशन, न उधारी का डर। जितनी भी बकरियां बड़ी होती हैं, कंपनी नेशनल मार्केट प्राइस पर खरीद लेती है। कंपनी का अपना रिटेल चेन मीट मॉल भी है, जहां मिलता है 100% फ्रेश हाइजीनिक मटन, जो कि सभी के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। आज ही सिटीजन केयर मीट मॉल की फ्रेंचाइजी अपने शहर गांव में खोल के आप कमाएंगे लाखों रुपए महीने। ये हुई ना आत्मनिर्भर भारत की पहल। तो आज ही बकरी पालन उद्योग या मीट मॉल या दोनों लगाने के लिए संपर्क करें। मोबाइल नंबर 8210744952, वेबसाइट www.citizengoatbank.com।